मुझे इतने सारे एलईडी बल्ब फ्री में मिल गए। बात कुछ ऐसी है, जब मैं सुबह कबाड़ की दुकान पे गया उन्होंने मुझे इतने सारे एलईडी बल्ब दिए। बोला कि 2 बल्ब रिपेयर करके देना, बाकी ये सब तुम्हारा हो जाएगा। उधर से ही मुझे ब्लूटूथ वाला किट भी मिला। सभी बल्ब को एक एक करके फोड़ लेता हूँ। इसका बल्ब खराब था तो सोल्ड करके सही कर दिया। इसके ऊपर का लाइट बहुत ही बढ़िया दिख रहा था और एक एक करके मैं इन सभी बल्ब को खोलते जा रहा था। इसके ऊपर के सभी लाइट तो बढ़िया ही लग रहे थे, लेकिन लास्ट में देखना मजा ही आ जाएगा। इनके सभी बल्ब को मैंने एक एक करके फोड़ा और बाद में ये सभी चालू जैसे ही लग रहे हैं। और इनको मैंने सीरीज में चालू किया। एक बढ़िया ही चल रहा था, दूसरा नहीं चलता है, तीसरा भी नहीं चलता है और ये सभी बल्ब ऐसे ही खराब थे। इनके ऊपर साइड वाला प्लेट निकाल लिया और ब्लूटूथ चलाया तो बढ़िया ही चल रहा है। अब आप सब मिलके सब्सक्राइब करो ताकि मैं एक एम्पलीफायर बना पाऊँ।